चिंचोलीचा पाडा येथील दोन वर्षीय मुलीची हत्या करून तिचा मृतदेह राहत्या घरातील बाथरूमच्या वर सुटकेस मध्ये ठेवल्याचा धक्कादायक प्रकार आज समोर आला आहे सदर मुलीच्या हत्या प्रकरणी एका आरोपीस अटक करण्यात तळोजा पोलिसांना यश आले आहे हार्षिक अमलेश शर्मा वय वर्ष दोन राहणार तळोजा देवीचा पाडा असे मृत मुलीचे नाव असून ती मंगळवार पासून दिनांक पंचवीस रोजी पासून बेपत्ता होती मृत मुलगी तिच्या आई वडिलांसह देवीचा पाडा येथे राहत होती ती मंगळवारी खेळण्यासाठी बाहेर गेली होती त्यानंतर ती बेपत्ता झाल्याची तक्रार तिच्या आई वडिलांनी तळोजा पोलीस ठाण्यात दिली होती दरम्यान आज तिचा मृतदेह हो राहत्या घरात बाथरूम मधील पोटमाळ्यावरील सुटकेसमध्ये ठेवल्याचे आढळून आले पोटमाळ्यावरून वास येऊ लागल्याने पाहणी केली असता मृतदेह हो सुटकेसमध्ये आढळून आला तळोजा पोलीस व क्राईम ब्रांच यांनी एकत्रितपणे तपास सुरू केला असता सदर मुलीच्या घरासमोर राहणारा मोहम्मद अन्सारी याला ताब्यात घेण्यात आले आहे व त्याची चौकशी केली असता भांडणातून व पैशाच्या हवासापोटी सदर गुन्हा केल्याचे कबूल केले आहे सदर मुलीची आई मुलीचा शोध घेण्यासाठी घराबाहेर गेली असता मोहम्मद अन्सारेने सदर मुलीला ठार मारून सुटकेस मध्ये टाकून ती सुटकेस बाथरूमच्या हुकवर ठेवली होती अशी माहिती परिमंडळ दोन चे पोलीस उपायुक्त प्रशांत मोहिते यांनी दिली याबाबत पुढील तपास तळोजा पोलीस ठाण्याचे वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक प्रवीण भगत करीत आहेत पच्चीस तारीख को पोलीस स्टेशन को कम्प्लेंट मिली की उनके जुरिस्टिक्शन मे जो माहुली कृपा बिल्डिंग है वहां पे रहने वाले श्री अमरेश शर्मा इनकी तीन साल की लड़की मिल नहीं रही है इस सिलसिले में तलोजा पुलिस ने, ने किडनेपिंग उसकी खोज करने के लिए पांच टीम्स तैयार की गई थी बुलाया गया था लेकिन आ, वो मिली नहीं कल रात को तलोजा पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिली कि उस लड़की की बॉडी डेड बॉडी उसके घर में जो टॉयलेट है उसके ऊपर एक वैक्सीन बैग में पड़ी हुई मिली फिर हमने इसमें मर्डर का सेक्शन ऐड किया वहां जो बिल्डिंग में रहने वाले लोग थे उनसे लो पूछताछ की दरजा पुलिस की टीम्स और पुलिस स्टेशन की टीम्स और क्राइम ब्रांच पैरेलल इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये जो लड़की डिसीज है उसके घर के सामने ही रहने वाला मोहम्मद अंसारी इसने कबूल किया कि उसने इस लड़की का कत्ल किया और उसके जो रेगिंग बैग थी उसकी खुद की उस बैग में उस लड़की का डेड बॉडी डाला और जब लड़की के रिलेटिव उसकी माँ उसको खोजने के लिए बाहर गए थे घर का दरवाजा खुला छोड़ के, तब उसने ये बैग उनके के टॉयलेट के छुपा के रख दी अभी तक जो इंट्रोगेशन किया गया मोहम्मद अंसारी इस आरोपी के पास तो उसने बताया कि उसकी उसके बीवी के और जो डिसीज लड़की है उसके माँ के हमेशा झगड़े होते थे उनके बच्चों के खेलने के कारण और वो कुछ दिनों पहले उसे चुपी मोबाइल गेमिंग ऐप पर खेलने का शौक था उसमें वो कुछ बयालीस हजार गंवा चुका था तो उसने सोचा कि इस लड़की को मार के फिर इसका डेड बॉडी बाहर नहीं फेंक की उसके पिताजी से फिरौती की रकम मांगी जाए लेकिन जब पुलिस आई वहां पे खोजबीन चल रही थी तो उसको वो अवसर डेड वॉली ठिकाने लगाने का नहीं मिला इसलिए उसने वो बैग जब लड़की के माँ बाप बाहर थे खोजबीन के लिए तब तो उसको मौका मिला और उनके घर में टॉयलेट के ऊपर उसने छुपा के रख दी उसको अभी तरजा पुलिस अरेस्ट करके कोर्ट में पुलिस कस्टडी रिमांड के लिए पेश करने वाली है और इस ऑफेंस का इन्वेस्टिगेशन सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर भगत कर रहे हैं आपला परिसरातील बातम्या आमच्यापर्यंत पोहोचवण्यासाठी स्क्रीन वर दिलेल्या क्रमांकावर संपर्क साधू शकता दूरध्वनी क्रमांक एट सिक्स फाय टू फोर वन फोर थ्री फोर थ्री